तो दोस्तों मैं आपको अगला प्लांट दिखाने जा रहा हूँ ऑक्सी का। ऑक्सी ये देखिए, ये ऑक्सी का प्लांट है। ऑक्सी का प्लांट मतलब ये देखिए, आप इसमें पूरा पढ़ सकते हो, देख सकते हो। यदि आपको किसी भी दिक्कत है, आप इसका फ्लावर, फ्रूट या बार्क काम में लेते हो तो आपके कफ और पेन में आपको रिलीफ मिलता है। आपको ये पूरा प्लांट दिखा देता हूँ मैं ऊपर तक। ये देखिए, इसकी बार्क यदि आप तोड़ के मुंह में लेते हो, चूसते हो तो कफ से आपको रिलीफ मिलता है, पेन से आपको रिलीफ मिलता है। ये देखो, ये पूरा प्लांट है, इसको ऑक्सी का प्लांट बोलते हैं, ऑक्सी।